तो हम शुरुआत करते हैं उन दो शब्दों से, पिज्जा किंग, जिससे आपको संबोधित किया जाता है यहाँ और बाकी जहाँ जहाँ लोग आपको जानते हैं, तो इसके बारे में पहले हमें कुछ बताइए। पिज्जा के विषय में मैं बताना चाहता हूँ कि आई केम इन 1994 एंड आई वर्क फॉर लाइक 5-6 ईयर फॉर अदर्स 6-7 ईयर्स एंड आई डिड सम कंप्यूटर स्टडी एंड कंप्यूटर जॉब आल्सो एट द सेम टाइम सॉरी एंड बट फाइनली इन 1999 आई गॉट एट 1998 आई गॉट अ जॉब एंड आई लास्ट जॉब इन कंप्यूटर जॉब इन 1999 Then I decided there is no guarantee of job in this country. I've started my own business. Still I was delivering pizza part-time, evening time, weekend. I decided to have one pizza store. I figured out that time I can make $10,000 a month, which is enough for me. I started my first store in Fort Washington, Maryland in 2002. August 12, 2002. That was my first store. And since it was very hard to get the store in this area is completely full. But still I bought an existing store for a very cheap price because the store was not doing well. It was doing like 6,000-7,000 weekly sell. And then, since then every week when I bought it, it still started going up. Within 6 months, we started doing the $22,000 per month. First time we did after congratulations. Actually 3 months later we started doing 20,000, 22,000, 25,000 weekly sell. Then I decided to have one more store. Papa John wanted to close a store in Baltimore. I bought it just for $50,000 and I converted the store sell tripled in 6 months. And then the next 6 months later in 2003 I bought my third store in Oxon Hill, Maryland. When I bought that store, even my family, my nephew, nobody wanted to buy that because they were thinking it's a very risky store. But that store did so well, it's also did $20,000 in 3 months, 4 months. And it went up to $50,000 weekly sale, which was doing $8,000 weekly that time when I bought it. And now it has gone down because of some problem going on, Papa John, but it's still 35,000-40,000 weekly sale we do. And that store made me a lot of money. And that was 2003, then 2004, there was no store on sale. I opened two new store in 2004. Then 2005, I realized I was used to live in Western Virginia. I thought, no, I should move to that area. Not here, here we recently moved. So we decided to move to Fort Washington. Actually, I was living in Eckakeek. So when I moved to Eckakeek area in 2005, I just bought a house. I sold my Baltimore store to a doctor friend who lost his license. He said, can you help me? I said, okay. I sold him that store, Baltimore. And his wife is still running. Dr. Pastore now. But after that I bought a house and then 2006 I bought another store in DC which was doing $9,000 sale. It did up to $36,000 sale. So many. And then 2007 Papa John offered me a good deal. They said that they will spend like $800,000 for me if I can open 11 store in New Jersey. So before going to, I signed the contract before going to New Jersey, start building up the store. I bought one more store for $200,000, which did very well. Then we opened several stores. After that, every year, 2, 3, 4, 5, up to 80 stores a year. Okay. So now we are close to 60 stores right now. 60 stores you have right now. So we have several stores in Pennsylvania, we have in Pittsburgh, we have in Dallas, Texas. So you have more than one state. We have several states. We also understand that you have interest in other restaurant business. Are you heading for? Well, we have started a new restaurant concept, which is a tropical smoothie cafe. Okay.
We have one in Reston, one in Arlington, Virginia. We didn't get any Papa John in this area. Okay. And we decided to move here. We want to live here because of our grandchildren now. They will go to school. We want to send them to good school. So we decided to come here, and then we had so far only two. We are planning to move up in that one now. Yeah. And you mentioned about your grandchildren. So is your family, your kids, are also in your business, or they are pursuing their own? Kya unka kya aage ki soch hai? Actually, 2010 mein humare doctor, family doctor ne thoda mistake kiya. Acha acha. Aur he said ki you have serious heart problem. Oh. Actually, I didn't have any heart problem. Okay. My heart is very strong. But since doctor saying that it was Friday, I don't remember the date, but it was Friday sometime in 2010, I went to see my doctor, and he said, you have serious heart problem. Oh. Then it was around 11 o'clock Friday. He asked me, what do you want me to do? I said, get the appointment with some expert, you know. I have to see the doctor. Yeah. So what about Monday? I said, no, I don't know. Yeah. Because you don't want to wait for Monday. Yes, if I know it, I have serious heart problem. Then we went to have a lunch. He got the appointment around 2 o'clock. We went to see the specialist. And the specialist ne bataya ki check kiya, aisa to nahi lag raha hai, but you know, Monday ko usne check kiya, fir Tuesday, Wednesday ko fir bulaya, fir usne check kiya. Fir humare doctor se discussion hua, wo bola ki wo to kara report mein kuch nahi hai, but you are a very important person, and I want to take second opinions, consult other doctors. Mm. He consulted several doctors, and then they decided to do ECG. ECG, yes. So they try to find out if there any blockage or anything. But I was so scared. Definitely it is. I used to smoke. I quit smoking from that day. Chalo, to ek acha kaam. Ek acha kaam ho gaya. Aur हम सोचे कि अगर ऐसे अगर कुछ नहीं भी हुआ तो अगर ऐसे काम करेंगे तो कुछ ना कुछ हो ही जाएगा. And I lost my father, and I felt so bad earlier, because without, unless you have father, he was not doing anything, but still sometimes I have a father, so I used to feel very good. But when I lost my father, I felt very bad, you know. I was thinking I'm alone, I can't do anything. So I thought I don't want my children to lose their father. I decided not to work anymore. Then I asked my both sons, I called them, and one was working that time, one was graduating that time. I asked both of them, if you guys want to work, continue Papa John, then that's fine. Otherwise, I had around 22 store that time. I thought I will sell the store, I will keep 5-6 good ones, and I have a supervisor. Yeah. And at least we'll make $40,000-$50,000 a month, that's enough for me. But 2 weeks they didn't say anything. I said, you think about it and let us know. 2 weeks later I asked my wife, bachcho ne kuch bataya? To boli, nahi pooch lije, humse to kuch nahi bataya. Then bulaya main dono ko, phir poocha ki bhai, kya tum logon ka plan hai, kuch bataya nahi? To dono ne kaha ki, ek bola ki main job resign kar diya hoon. My boss is saying ki 2 week aur time de do. Aur dusre ne kaha ki hamara final exam हो जाएगा, मैं 3 वीक में मैं आ जाऊंगा. वेरी गुड. सो दैट वी लक. तो दोनों बच्चे ज्वाइन कर लिए इन 2010. ओके. एंड सिंस देन आई एम ट्रेनिंग देम, एंड दे एक्चुअली हैव टेकन ओवर द बिजनेस नाउ. एक्सीलेंट. एंड आई जस्ट सजेस्ट देम सम टाइम इफ दे आस्क एनी क्वेश्चन, आई हेल्प देम. सो यू बेसिकली नाउ हैव ए गुड रिटायर्ड लाइफ, बट यू स्टिल आर इन्वॉल्व दोनों तरफ. या हाँ, दोनों है, लेकिन तब मेनली वही देख रहे हैं, जहाँ जहाँ हेल्प की जरूरत पड़ती है तो मैं हेल्प करता हूँ. तो अभी हम थोड़ा सा बिजनेस से गियर्स चेंज करते हैं और आते हैं आपकी निजी जिंदगी, प्राइवेट लाइफ पे. आपका कहाँ जन्म हुआ, कहाँ से कहाँ पहुँचे, कौन कौन से घाट के का पानी पिया और पहुँचते पहुँचते आज यहाँ हम खड़े हैं, तो इसके बारे में आप कुछ बताना चाहेंगे? हम एक फार्मर्स फैमिली से, बनारस पहले जिला था, आजकल चेंज हो गया यूपी में. इंडिया में गांव है ओदरा, ओदरा में पैदा हुए. हमारे फादर फार्मर थे, प्लस एट द सेम टाइम ही वाज अ टीचर. एंड ही वाज नॉट ए ऑर्डिनरी टीचर, ही हैज बिल्ड अप 3 स्कूल्स
in the area. Because those days there was no school. My father quit his job and he decided to serve the community. So basically he took everything from home. He was working for 10 rupees a month and things like that. And kind of he wanted to serve the community. हम उनको लोग मालवी जी बोलते थे क्योंकि बनारस में मालवी जी ने काशी हिंदू विश्वविद्यालय बनवाया था तो ये बनारस में भी था इनको भी लोग मालवी जी ही बोलते थे तो एक अच्छे इंसान के बेटे हैं फार्मर्स हैं हमने घर खेतों में काम किया है हमने हल भी चलाए हैं हमने इंजन भी चलाए हैं हमने थ्रेसर भी चलाए हैं हमने बैलों से भी मतलब काम किया है बैलों से भी हल चलाए हैं फावड़े कुदार से भी खुदाई भी किए हैं तो हम मतलब हर चीज़ किए हैं तो उसके बाद में स्कूल में हमने फर्स्ट डिवीज़न हमेशा मिलता था हमको पढ़ने में भी तेज था आई वाज वेरी गुड स्पोर्ट्समैन स्टेट लेवल का स्पोर्ट्समैन था स्कूल में फिर मेरा स्पोर्ट्स कोटे में ही इंजीनियरिंग में एडमिशन हुआ था अच्छा अच्छा इलाहाबाद स्पोर्ट कोटे में एडमिशन हो गया फिर मैं इंजीनियरिंग की डिग्री लिया और वहाँ भी लोगों ने हमको देखा कुछ क्वालिटी देखे होंगे इलेक्शन आया लोग कहने आपको इलेक्शन लड़ना ही होगा तो मैं वहाँ इलेक्शन लड़ गया मैं प्रेसिडेंट बन गया कॉलेज का और एंड आफ्टर दैट्स व्हेन आई टेक द रिस्पांसिबिलिटी इट बिकम्स काइंड ऑफ रिस्पांसिबिलिटी तो आई टेक द पोजीशन देन आई रियली ट्राई टू डू जस्टिस ऑन यू नो व्हाट पीपल एक्सपेक्ट करते हैं तो उसको पूरा करने की कोशिश करती है तो वो किया मैंने फिर उसके बाद कॉलेज से निकलते मैंने मास्टर नहीं किया मैं इंजीनियरिंग की डिग्री किया उसके बाद मैं निकलते हमको डिग्री कॉलेज में लेक्चरर की पोजीशन मिल गई असिस्टेंट प्रोफेसर डिग्री कॉलेज का लेक्चरर यूनिवर्सिटी का असिस्टेंट प्रोफेसर तो 700-1600 ग्रेड थी उस समय तो उसमें मैंने 1600-1700 रुपया मिलता था महीने एक साल पढ़ाया बच्चों को फिर उसी बीच में हमको जॉब मिल गई दिल्ली में आई बिकेम असिस्टेंट डायरेक्टर इन नेशनल प्रोडक्टिविटी काउंसिल NPC तो उसमें मैं 6-7 साल 8 साल काम किया अब मेरा प्रमोशन होने ही वाला था तब तक मेरी वाइफ की सिस्टर यहाँ रहती हैं डॉक्टर राम सिंह हैं अच्छा जानते होंगे उनकी वाइफ ने मेरी वाइफ को अप्लाई किया था तो ग्रीन कार्ड मिल गया तो ग्रीन कार्ड मिला तो फिर आई स्टार्टेड आस्किंग माई फ्रेंड्स कोलीग्स एंड बॉस आई आस्क डॉक्टर अरोरा वन ऑफ माई बॉस जो वॉज डायरेक्टर दैट टाइम ये डॉक्टर साहब जाऊँ कि नहीं जाऊँ तो डॉक्टर अरोरा ने कहा कि जाओ मैं छुट्टी दे दूँगा और नहीं कुछ होगा 2 साल बाद चले आना वापस आ जाना कोई प्रॉब्लम तो रिस्क तो है नहीं एक बार जाके देख लो अगर नहीं जाना चाहते हो तो पंजाबी थे ही पंजाब वाले तो बहुत आना चाहते थे मेरे बाहर जाने के 3 लाख दिलवा देता हूँ तो तुम ग्रीन कार्ड किसी और को दे तुम्हारे नाम से कोई तो 3 लाख उसमें बहुत वैल्यू थे 3 लाख में दिल्ली नॉन मेन दिल्ली में तो नहीं लेकिन थोड़ा सा बाहर दिल्ली में यू कैन बाई ए सिंगल फैमिली हाउस नाइस हाउस जो कोठी आजकल 5-6 करोड़ 7 करोड़ की मिलती है वो घर आप 3 लाख में बाई कर सकते हैं बट मैंने 3 लाख छोड़ दिया और मैं अमेरिका आ गया और यहाँ 94 में आया था 94 से मैंने चूँकि आई थॉट कि आई हैव लॉट ऑफ रिलेटिव हियर कोई ना कोई हमको हेल्प करके कोई टेक्निकल असिस्टेंट रिसर्च एसोसिएट कोई लगवा देगा इंडियन मेंटेलिटी थी किसी ने कोई हेल्प तो किया नहीं तो पता चला तो हम रेस्टोरेंट में काम एक हमारा फ्रेंड ने हमको फ़ोन किया कि यार कहीं जॉब नहीं मिल रही क्या करूं तो वो बोला कि मैकडोनल्ड नहीं है हम मैकडोनल्ड भी नहीं जानते थे कि मैकडोनल्ड क्या होता है तो बोला कि फास्ट फूड रेस्टोरेंट है तो यार बर्तन धुलवाओगे तो कहा भाई साहब सब धोते हैं सब यहाँ किए हैं कोई बताता नहीं है अभी कर लो तो मैं उसी दिन गया हमारे शॉपिंग सेंटर में वॉकिंग डिस्टेंस पर था रॉय राजर रेस्टोरेंट था एक चिकन फ्राई करते हैं सैंडविच वगैरह बनाते हैं तो आई गॉट जॉब देयर $4.75 और शाम को जाते थे 5 बजे 8-9 बजे तक हम घर भेजते थे 10 बजे तक तो 4-5 घंटे काम करते थे 150-200 वीकली सैलरी बन जाते थे चेक तो एक दिन हमारे मैनेजर पूछे मैनेजर ने आप फ्रंट में काम करोगे बैक में हम कि नहीं फ्रंट में तो कोई हमने सोचा कि इंडियन आएंगे देखेंगे पूछेंगे कौन हो तो क्या बताऊंगा मैं तो मैंने कहा कि हम पीछे ही करेंगे था
हम चिकन फ्राई करते थे, फ्रेंच फ्राई करते थे और डिश वॉशिंग करते थे सही बात है। तो एक दिन उसने कहा कि झाड़ू लगा दो, तो मैंने लगा दिया। तो रात को मॉप अप भी करवाते थे। एक दिन बोली हमारी मैनेजर की, आपको लेडी थी, कि वो बाथरूम साफ कर दो। लेकिन बाथरूम तो मैं नहीं करूँगा, हम दूसरे का बाथरूम नहीं कर सकते, अपना होते भले कर दें, तो किसी और से करवा लो। तो बोले कि हम फायर कर देंगे तुमको अगर नहीं करोगे। तो हम कि तू थोड़ा सोचने का मौका दो हमको कि हम क्विट करेंगे जाओ या बाथरूम साफ करेंगे। इट टुक्स मी लाइक टू आवर टू थिंक अबाउट इट। फाइनली आई डिसाइडेड कि चलो अब तो आ ही गए हैं, तो जो मैंने बाथरूम साफ कर दिया। तो साफ कर दिया, उसके बाद एक मन में जो हिचक थी वो खत्म हो गई। उसके आप तो हम अपने स्टोर में जाते हैं, आप रहोगे साथ में भी, हम झाड़ू लगाते हैं, पोछा लगाते हैं, बाथरूम कर साफ कर देते हैं। तो हम बाथरूम जरूर देखते हैं और नहीं साफ है तो साफ करते हैं और इम्प्लॉयों को बुला कर दिखाते हैं ऐसे साफ रखा करो। तो लेकिन एक हिचक थी वो खत्म कि लोग क्या सोचेंगे क्या करेंगे। तो इसलिए तो वही बाथरूम साफ किया। उसके बाद देन आई वर्क इन जॉइंट फूड फॉर सम टाइम। वो फायर कर दिया हमको, यू मूव वेरी स्लो। ओके, आई डोंट अंडरस्टैंड, देयर सो मेनी आइटम्स देयर। आई वाज टॉकिंग द क्लर्क, तो इफ आई हैव टू रीड व्हिच सेल्फ आई एम पुटिंग वाटर, इट वाज वेरी हार्ड फॉर मी टू रीड एंड अंडरस्टैंड, बिकॉज इट्स नॉट द जलेबी समोसा पकौड़ा, इट्स समथिंग डिफरेंट व्हिच आई सॉ फर्स्ट टाइम इन माय लाइफ। तो उसके बाद किसी ने बताया कि 7-11 में जॉब कर लो। ये क्या है? बोले कि बहुत इंडियन काम करते हैं। तो 7-11 में कर लिया, उसमें मैं मैनेजर भी बन गया। ओह वाओ। तो मैनेजर बन गया, तो मैं मैनेजर इसलिए बना कि मैनेजर बन जाऊंगा तो अपना स्केड्यूल खुद बनाऊंगा, फिर मैं पढ़ाई करूंगा। तो आई वांटेड टू हैव टाई एंड सूट लाइक यू। तो हम भी इंडियन सब प्रोफेशनल जॉब चाहते हैं। तो मैंने पढ़ा और साथ में मैं पिज्जा डिलीवरी भी करना शुरू किया। अच्छा। पिज्जा डिलीवरी में ज़्यादा पैसे बनते थे, लेकिन शुरू में मैं पिज्जा हट में काम किया। आई लास्ट माई जॉब बिकॉज हमको एड्रेस ही नहीं मिलता था उस समय, जीपीएस भी नहीं था। तो मैं देख कर जाते थे स्टोर से, फिर वहाँ भूल जाता था, लिख के जाते थे तो वहाँ मिलता नहीं था स्टोर, तो फिर लौट के जाते थे, काफ़ी नुकसान हुआ, हम तो पार कर दें। फिर डोमिनोज मैंने काम किया। फिर डोमिनोज में कुछ दिन काम किया, तो एक दिन लड़ाई हो गई मैनेजर से, बिकॉज एक कस्टमर के घर गया तो हमें दूसरी जॉब पर जाना था 7-11 में। तो उसके पहले फ़ोन तो थे नहीं, सेल फोन, तो हमने कस्टमर से हम लोग रिक्वेस्ट करते कैन आई यूज योर फ़ोन। उसका फ़ोन यूज किया, तो मैंने हिंदी में बात किया क्योंकि मैनेजर भी इंडियन था पंजाबी। तो हमने कहा थोड़ा टाइम में आ रहा हूँ, अभी थोड़ा बिजी हो गया है, 1 घंटे में आ जाऊँगा। हम जब तक स्टोर पर आए, कस्टमर ने स्टोर में कॉल कर दिया डोमिनोज में कि ही वॉज यूजिंग माई फ़ोन फॉर पर्सनल कॉल। मैनेजर सुनता ही नहीं था, हम जाने तो छोड़ दिए। Then I joined Papa John. Okay. And that's why everything changed actually. I got the right people to work with. They're very nice family and I love them and still we have good relation. And उनके साथ काम करना शुरू किया, उनको प्रॉब्लम भी थी, उनको हो सकता हमारे जैसे लोगों की ज़रूरत थी, तो मैंने काफ़ी उनकी मदद की। और कोई भी काम हमको बता देते तो वो हो ही जाता था विद इन 24 आवर्स। उनकी इतनी मदद की, उन्होंने हमको $15 घंटे तक दिया फॉर डिलीवरिंग पिज्जा। दे वांटेड टू बिकम सुपरवाइजर मैनेजर, आई सेड नो, आई वांट टू कंटिन्यू डिलीवरिंग पिज्जा बिकॉज आई डोंट वांट टू बी हेड कुक। आई वाज थिंकिंग कि मैनेजर तो हेड कुक ही है और नाम मैनेजर का है, तो हम कुक तो बनना नहीं चाहते होल लाइफ। तो हमने कहा कि नहीं, हम डिलीवरी करेंगे बिकॉज आई वाज मेकिंग गुड मनी। तो हमको $15 घंटा मिलने लगा। आई एम द ओनली डायरेक्टर आई कैन प्राउडली से कि पूरे अमेरिका में, पूरी दुनिया में पिज्जा डिलीवरी ड्राइवर कोई ऐसा नहीं है जो $15 घंटा जिसको मिलता, आज तक नहीं मिला किसी। हमको 16 साल पहले मिलता था। तो 2002 में मैंने जॉब छोड़ी है, तब 2018 हो गया, 16 साल हो गया। तो 16 साल पहले $15 घंटा हमको मिला और मैंने और अनलिमिटेड आवर्स जितना मर्जी घंटे करें। बट आई वॉज सो इम्पॉर्टेंट पर्सन इन द कंपनी कि बिना हमारे उनका नहीं चल सकता था। और मैं ऑलवेज अवेलेबल फॉर देम, सुबह से ओपन टू क्लोज एवरी डे करता हूं। एंड दे ग्रो अप लाइक 5-6 स्टोर टू 24 स्टोर व्हेन आई लेफ्ट।
Now they have around 80 stores. I own around 60 stores. मैं जब छोड़ दिया तब मेरा मेरे पास 24 था. उन्होंने भी 60 बनाए, हमने भी 60 बनाए. Doing the same way, you know, both are doing good. And so, ये जो इतनी, you know, आपकी ज़िंदगी जहाँ से शुरू हुई, फिर साइन कर यू नो ऊपर नीचे और अब ये एक सेटल हो गई है, तो आप जो आगे आने वाली जो पीढ़ी है, आगे आने वाली जो जनरेशन है, उसको क्या आपका संदेश होगा? व्हाट इज़ योर मैसेज टू द नेक्स्ट जनरेशन? संदेश तो मेरा है कि होल लाइफ मैंने जो देखा है कि लाइफ में अगर आप डिसाइड करो ये करना है, पहले डिसीजन ही अच्छा लो. कोई भी डिसीजन अपने फायदे के लिए मत लो. हर डिसीजन में आपका फायदा हो न हो, कम फायदा हो, लेकिन वेदर इट्स गुड फॉर कम्युनिटी, वेदर इट्स गुड फॉर अदर्स, वेदर वी आर क्रिएटिंग सम जॉब फॉर अदर्स, ये भावना होनी चाहिए. जस्ट नॉट मेकिंग मनी. इफ यू डू फॉर मेकिंग मनी तो हर जगह से चोरी बेईमानी करके आप पैसे बनाने की कोशिश करोगे और फेल होने के चांसेस ज़्यादा हैं. तो मैंने तो दिखा है कि हर चीज़ में मैं कभी लाइफ में हमको नकमी हुई, चाहे मैं डिलीवरी करता था तो भी जिसमें 10-5 हज़ार 2 हज़ार की जरूरत होती थी मैं दे देता था. आज भी मैं बहुतों की मदद करता रहता हूँ, लाखों डॉलर तक लोगों को लोन दे दें ना दें बात अलग है, लेकिन तो आई ट्राई टू हेल्प पीपल. और तो वो एक हिम्मत होती है, जब आप देंगे तो आपके पास एक्स्ट्रा होगा तभी किसी को देंगे. एक्स्ट्रा कमाने के लिए यह तो मेक एक्स्ट्रा एफर्ट, एक्स्ट्रा काम करना पड़ेगा. खरीद थोड़ा भी शाम को जाकर फोटो खींच के चले गए हो गया दिन का काम, ये तो रात दिन आपको लगे रहना है काम में. एक काम आ गया, दूसरा काम आ गया, उसमें लगे रही. तो एक दूसरी चीज़ मैंने देखा है कि लाइफ में मैं, दिस इज माई एक्सपीरियंस, आई कीप टेलिंग पीपल कि लाइफ में हर इंसान को, चाहे वो बच्चा है चाहे हमारी आपकी एज की, 3 साल तपस्या बोलते हैं इंडिया में, जो सब काम छोड़ के एक काम करते थे ऋषि मुनि हमारे, तपस्या करते थे. 3 साल की अगर तपस्या कर लो तो आपको फिर आगे अगर एक नॉर्मल लाइफ जीना है तो यू डोंट हैव टू डू एनीथिंग फाइनेंशियली, आई एम टॉकिंग. तो 3 साल का तपस्या चाहे आप 8वीं क्लास में कर लो, तो हाई स्कूल अमेरिका में अगर फर्स्ट क्लास फर्स्ट हो, आई मीन यू आर द टॉपर, तो यू विल गेट एडमिशन इन द बेस्ट कॉलेज एंड यू माइट गेट ए स्कॉलरशिप ऑल्सो. एंड वहाँ थोड़ा आराम से भी पढ़ोगे क्योंकि पहले से जो बेस ठीक रहता है तो आप वहाँ कर लोगे, अच्छा करोगे और फिर यू विल गेट गुड जॉब. तो होल लाइफ आपकी सेट होगी बस वही हाई स्कूल करने से. अगर हाई स्कूल में नहीं की तो कॉलेज में कर लो. कॉलेज में 3-4 साल आपने मेहनत कर दिया तो चलो बहुत अच्छे स्कूल में नहीं एडमिशन हुआ लेकिन अब अच्छी यूनिवर्सिटी में नहीं गए, फिर भी अच्छा किए तो फिर निकल जाओगे. अच्छा नहीं किए तो जॉब में कर लो. तो जॉब में कर लोगे तो भी हो जाएगा, अच्छा प्रमोशन हो जाएगा. तो कहीं ना कहीं आपको लाइफ में 3 साल तक सब कुछ, बीवी बच्चा माँ बहन सब भाई बंधु घर द्वार सब छोड़ कर सिर्फ काम. तो अगर फुल टाइम मींस मोर देन फुल टाइम, आई एम टॉकिंग 16-18 आवर्स अ डे, 12-16 आवर्स अ डे, 7 डेज अ वीक, 3 ईयर्स इन अ रो, अगर जो भी इंसान काम करेगा और काम करने से पहले डिसाइड कर ले कि सही काम है कि नहीं है. अब ये नहीं कि अननेसेसरी गड्ढा खोद रहे हैं उसका कोई भी नहीं, उज्जी नहीं, वो थोड़ा सा समझ के कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए. जैसे हमारे यहाँ आने का डिसीजन, यहाँ से नहीं जाने का डिसीजन या बिजनेस करने का डिसीजन, तो सोच समझ के लिया और फिर हमने काम किया और काम करने के बाद हो गया सब ठीक. क्योंकि आपके बारे में जो भी हमने जाना तो इतनी लंबी लिस्ट बनी. तो एक एक जो सवाल वो जहन में आता है और कि यदि इस पूरी ज़िंदगी जो आपने जी, इतना आपकी यू नो आपने बिल्कुल डिग्निटी ऑफ लेबर जिसको बोलते हैं, मजदूरी और से लेकर और आज, अब इस सारे में कहीं कहाँ पे आपको कहीं ऐसा लगा कि
हार मान जा रहे हैं कि अब मैं छोड़ देने वाला हूँ, और कुछ एक ऐसा हुआ कि आप फिर आगे बढ़ गए? ये एक बार नहीं, कई बार हुआ है, और पूरी लाइफ में अगर बिगनिंग से शुरू करें तो आज तक का हर जगह हुआ है। कई बार ऐसा होता है कि लग रहा है नहीं, लेकिन मैं गारंटी कर रहा हूँ आपसे कि मैंने किया है, और जो जो चाहा है सब हो गया। आई नेवर गिव अप। तो इफ यू डोंट गिव अप, इफ योर गोल इज राइट, यू नो, इफ यू आर मूविंग इन राइट डायरेक्शन एंड यू नो एट लीस्ट, दुनिया क्या कहती है आई डोंट केयर अबाउट दैट। हमको अगर लगता है कि नहीं हम सही काम कर रहे हैं तभी हाथ डालते हैं, और फिर कि कोई भी आ जाए हम पीछे नहीं हटते। तो पीछे नहीं हटते, परेशानी आती है, कोई बड़े बड़े बदमाश आ जाते हैं, कोई वो परेशान करते हैं, कभी अपने से कोई, हम कॉलेज में थे उन्हें बदमाश टीचर मिल गया, बदमाश प्रिंसिपल मिल गया, कोई कास्टिज्म की बात हो जाती है, कोई रिलीजन की बात हो जाती है, या यहाँ भी कई बार लगता है कि सब काम करने आपका बास का ही दिमाग ख़राब है, तो आपके करने से थोड़ा होगा। अब कितना भी मेहनती हो, अगर बॉस नहीं रिकॉग्नाइज कर पा रहा, उसके पास बुद्धि नहीं, वो देख नहीं पा रहा, जज नहीं कर पा रहा कौन सही है कौन गलत है, तो देन यू कैन नॉट सक्सेस। बट मैंने देखा है कि करते रहोगे सफलता जरूर मिलती है। आप करते रहने का मतलब किसी से मिसबिहेव भी मत करो, हिम्मत रखो, आगे बढ़ते रहो, करते रहो, डेफिनेटली यू विल सक्सेस। दिस इज लॉट ऑफ पीपल से देयर इज in there is no word in dictionary, just nothing is impossible in the life, people say. I would say that nothing is impossible if you decide you want to do it, and if you're doing for not just for you, doing for everybody, doing for family, doing for even today also. What I do is I have made so many partners without paying any money. It's kind of my bonus plan to my managers. My good managers gets not certain percent, up to 50% of the profit. हम 16 साल बिजनेस में हैं, हमारे पास बहुत से एम्प्लॉई हैं जो 10 से 15 साल, 20 साल से, 16 साल से, जो हमारे मैनेजर हुआ करते थे, जो सुपरवाइजर हुआ करते थे, वो आज भी हमारे लिए, वो हमारे लिए काम कर रहे हैं, हमें लगा और सब कुछ। We just got the best franchisee award last year in the country. तो इसका मतलब है कि आपको जो खिताब लोगों ने दिया है पिज्जा किंग का, वो सही मायने में और सही मीनिंग आपने उसको सिद्ध किया। और आपके जो जीवन के बारे में हमने जो अपने दर्शकों को बताया, यू आर एन एग्जाम्पल, एंड I am sure that the Indian American community, the young kids who are coming, will take a leaf out of your, you know, a lesson from your life and go forward. And what you said, I really, really appreciate that. If your heart says, then go ahead and, you know, with full force, go ahead and do it. Yeah. And success will and be. And you will succeed. So thank you very much for your, you know, time. We'll definitely come back to you. आज के ये बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू।